आज हम बनाएँगे सोंठ का लड्डू। मौसम बदल रहा है, ठंडी गर्मी दोनों का ही सीज़न चल रहा है जिसमें सर्दी-जुकाम बना रहता है। तो अगर आप रोज़ एक लड्डू खाएँगे तो आपको ना सर्दी-जुकाम से राहत मिलेगी और मौसम का भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो चलिए बनाते हैं। कढ़ाई में हम घी गरम करेंगे 2 से 3 चम्मच, यहाँ पर मैंने ज़्यादा घी का इस्तेमाल भी नहीं किया है। घी गरम हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे 2 चम्मच सूजी। सूजी हमारा अच्छे से भुन गया है तो मोटा-पतला आप कुछ भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट, तो आप कोई भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर मखाना, छुआरा और पिसा हुआ नारियल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे आटा, इन सबको अच्छे से भून लेंगे। तो आटा भी हमारा अच्छे से भुन गया है तो इसे निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम 2 से 3 चम्मच घी और गरम करेंगे, 4 से 5 चम्मच यहाँ पास हम सौंठ डालेंगे। तो ये मेरा होममेड सौंठ है और इसमें हम डाल देंगे हल्दी। इनको अच्छे से भून लेंगे, फिर इसमें भुने हुए जो आटे को रखे हैं ना मसाले को, उनको भी डाल देंगे और अच्छे से लेंगे। अब यहाँ पास आप मीठे के लिए गुड़, शक्कर या मिश्री किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर शक्कर का बुरादे का इस्तेमाल कर रही हूँ। थोड़ा-सा गीला हो गया, पानी छोड़ दिया था, इसे मैंने गरम के ऊपर रख दिया था तो इसे डाल के अच्छे से हम मिला लेंगे और इसके हम लड्डू बना लेंगे। तो ये देखिए हमारे सोंठ के लड्डू बन के तैयार हैं। आप भी बनाइए, खाइए, पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए।